हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं एक घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ जो सर्दी जुकाम और खांसी कफ में बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। तो उसे बनाते हैं। तो यहाँ हमने ले लिया है अदरक एक पाव से अधिक ही होगा थोड़ा, और साथ ही गांठ वाला हल्दी है, कच्ची हल्दी है। तो हमने इसे अच्छी तरह से धुल के छील के ले लिया है। और उसमें डालने के लिए हमें चाहिए 2 गुड़ लिया है और 2 चम्मच लगभग देसी घी, और साथ ही थोड़ा सा कुटा हुआ काली मिर्च है। ये छोटे चम्मच से भी आधा चम्मच है। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि अदरक को हम कद्दूकस कर लेंगे, और इसमें अभी इन सब चीज़ों को एक तरफ करते हैं। और सबसे पहले हम गुड़ को ही काट लेते हैं, यानी चाकू से हम इसे कतर लेंगे। तो इसे कतर के हम ले लेंगे, या तोड़ के भी ले सकते हैं। मैं तो चाकू से कतर के ले रही हूँ ताकि जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। और इसे काट लेते हैं। और हाँ, कच्ची हल्दी अगर नहीं मिलता है तो आप हल्दी पाउडर भी इसमें 2 चम्मच लगभग डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो हमने गुड़ को तो काट लिया है, और अब करते हैं कद्दूकस अदरक को। तो बारीक वाला जो कद्दूकस होता है ना, हम उसी से अदरक और हल्दी को कद्दूकस करके ले लेंगे। कद्दूकस के अलावा आप इसे मिक्सर में पीस के भी ले सकते हैं या कूट के भी ले सकते हैं, वो भी सही रहेगा। तो इसे हम कद्दूकस करके ले लेंगे, और इससे भी बारीक हो जाता है अच्छा खासा। तो हमने सारा कद्दूकस कर लिया है हल्दी और अदरक को, और इसे चलते हैं बनाने। तो इसे सबसे पहले गैस को ऑन कर लेते हैं, उसमें रख लेते हैं एक पैन, और उसमें डाल लेते हैं घी। तो घी हमने लगभग 2 चम्मच घी लिया है, देसी घी है। और घी को मेल्ट होने देते हैं, गर्म होने देते हैं। चारों तरफ से फैला दें, और अब इसमें डाल लेते हैं गुड़ को। तो गुड़ हम इसमें डाल देते हैं और गुड़ को मेल्ट कर लेंगे। जब अच्छी तरह से गल जाएगा गुड़, तब हम इसमें अदरक और हल्दी डालेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। धीरे धीरे ये गल के बढ़िया सा चाशनी में बदल जाएगा। और जब ये पूरी तरह से चाशनी हो जाएगा, तभी हम इसमें अदरक और हल्दी डालेंगे। तो गुड़ गल चुका है अच्छी तरह से। अब इसमें डाल लेते हैं कद्दूकस किया हुआ अदरक और हल्दी, और साथ में डाल लेते हैं कुटा हुआ काली मिर्च भी। कुटा हुआ काली मिर्च भी डाल देते हैं। काली मिर्च बहुत ज़्यादा डालना नहीं है, बस थोड़ा सा 2 से 3 चुटकी काली मिर्च आप इसमें डालिए, और इसे अच्छी तरह से पका लीजिए। बराबर चलाते हुए हमें इसे पकाना है, नहीं तो नीचे चिपक जाएगा तले में। तो इसे चलाते हुए ही हम इसे पकाएंगे। और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। मुश्किल से 5 मिनट भी नहीं लगता होगा, 5 मिनट में बन के तैयार हो जाता है ये। और इसे अच्छी तरह से पका लेना चाहिए, थोड़ा सा सूखा टाइप का हो जाए तब हम इसे उतार लेंगे गैस से। अभी इसमें चाशनी है, तो इसे अभी और पकाना है हमें।
और इसे बराबर चलाते ही रहना चाहिए। और ये बहुत बढ़िया दवा बन के तैयार होता है। सर्दी के दिनों में सर्दी जुकाम खांसी और कफ में बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। ये खासकर कफ में तो बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। इसे आप एक दिन में 2 या 3 बार इसको यूज करिए, 1-1 चम्मच। इससे बहुत फ़ायदा मिलता है। अक्सर मैं बनाती हूँ ठंडी के दिनों में, बना के इसे रख लेती हूँ और ये बहुत ही कारगर साबित होता है। तो ये अच्छी तरह से सूख चुका है, आप देख सकते हैं गाढ़ा सा हो गया है, एकदम से लटपटा। एक तरह से ये अदरक गुड़ का हलवा है जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और साथ ही हमें सर्दी जुकाम और कफ में भी राहत दिलाता है। तो आप इसे ठंडा कर लीजिए, ठंडा करके किसी डिब्बे या शीशे के जार में रख लीजिए और इसे 1 हफ्ता 10 दिन के लिए आराम से इसको यूज कर सकते हैं। और ये बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है खांसी, खासकर खांसी में तो बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। और इस तरह भी आप खाइएगा ना तो टेस्ट इसका इतना अच्छा लगता है कि क्या कहना। एक बार आप इसे ज़रूर बनाइए और इसका रिजल्ट आप देख के आपको ज़रूर विश्वास होगा कि ये चीज़ बहुत बढ़िया है। और इसे आप बनाइए। और फिर फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।